वेलकम बैक टू माय चैनल। गाइस आज हम बनाने वाले हैं पनीर सैंडविच। तो पनीर सैंडविच बनाने के लिए पहले हमें चाहिए प्याज बारीक ऐसे कटा हुआ एंड टमाटर ऐसे कटा हुआ, मैगी मसाला, टमाटो केचप, पनीर, बटर एंड ब्रेड। तो ऐसे इंग्रेडिएंट्स चाहिए। तो शुरू करते हैं। हमने इतना बैठा दिया है और ये भी कर दिया है मैंने। अब इसके ऊपर डालेंगे बटर। मैंने बटर डाल दिया है। इसके ऊपर हम इसके ऊपर जो मैंने सब्जी काट के रखा था वो भून लेंगे। मैं भून लिया है, इसमें रख देने के बाद हम लोग पैन में बटर डाल देंगे। उसके ऊपर हम लोग पनीर डाल के भूनना हो चुका है, बस इसे उतार लेंगे। उतार लिया है। इसके बाद आती है मेन काम में सैंडविच बनाने में। उसी के लिए मुझे 4 ब्रेड चाहिए। तो अभी हम इस ब्रेड में ये डाल देंगे, सॉस लगा देंगे। तो अगली वीडियो आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा। तो नेक्स्ट वीडियो में देखना पार्ट 2।